ममता शर्मा चैनल पे आपका स्वागत है। तो आइए आज हम कढ़ा बनाएं। अगर कढ़ा की विधि अच्छी लगे तो ज़रूर सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलिए। कोरोना काल में अगर आपको सर्दी जुकाम खांसी गले में खराश है तो आपको कढ़ा बनाने का विधि बताते हैं। ऐसे भी आप सुबह शाम कढ़ा पी सकते हैं। बनाने के लिए जो हमको सामग्री चाहिए उसके लिए 2 तेजपत्ता, 8-9 तुलसी का पत्ता, अदरक, दालचीनी, 4 लौंग और 9 से 10 काली मिर्च और स्वाद अनुसार थोड़ा सा चीनी डाल देंगे। 1 से 1.5 गिलास पानी डालेंगे। इसको फुल प्रेशर पे रखेंगे। फिर इसमें तेजपत्ता डाल देंगे और तुलसी का पत्ता डाल देंगे, ये अदरक और एक काली मिर्च और लौंग और दालचीनी, ये सबको कूट देंगे अच्छे तरीके से। आप देख लिए जी, अच्छे से कूट गया। फिर इसको हम कढ़ा में डाल देंगे। थोड़ा सा चाय पत्ती भी डाल देंगे, चाय पत्ती डाल देंगे और स्वाद अनुसार थोड़ा सा चीनी डाल देंगे और इसको 5 मिनट फुल प्रेशर पे अच्छे से खौलाएंगे। इसको 1 गिलास पानी, 1.5 गिलास, हाफ गिलास हो जाए तब तक इसको गैस पर ही फुल प्रेशर में खौलाते रहेंगे। इसको 5 से 10 मिनट गरम करते रहेंगे अच्छे तरह से। जब पक जाए, 1 गिलास पानी जब आधा गिलास हो जाए तब इसको छान के और कढ़ा पी सकते हैं। गले का खराश, सर्दी जुकाम सब आपका 10 से 15 मिनट में आराम दे देगा। ये कढ़ा तैयार हो गया। अब जैसे देख रहे हैं 1 गिलास पानी, 1.5 गिलास पानी आधा गिलास में हो गया। तो अब इसको हम बंद कर देंगे और छान लेंगे।